Hello students, welcome to my channel. Today we are going to discuss about a very important topic, but it is very very simple, and that is sex determination. So sex determination, how sex of an individual is determined. इसमें हम ये पढ़ने वाले हैं कि एक बेबी जो है, एक इंडिविजुअल जो है वो मेल में डेवलप होगा या फीमेल में डेवलप होगा. ओके, तो वो कैसे डिटरमाइंड होता है डिफरेंट ऑर्गेनिजम्स में. तो सबसे पहले हम ले रहे हैं क्रोमोसोमल सेक्स डिटरमिनेशन. वी कॉल इट एलोसोमिक सेक्स डिटरमिनेशन आल्सो. एज यू नो देयर आर टू टाइप्स ऑफ क्रोमोसोम्स, जिसमें से एक को हम बोलते हैं ऑटोसोम्स. तो जो क्रोमोसोम्स हैं वो दो टाइप के हैं, और ये क्रोमोसोम्स जो हैं वन आर नोन एज ऑटोसोम्स. ऑटोसोम्स हम जिनको बुलाते हैं दे आर actually somatic chromosomes. We call them somatic chromosomes because they are not participating in sex determination. Okay, so somatic chromosomes हम उन्हें कह सकते हैं क्योंकि इनका sex determination में कोई भी role नहीं है. And the other type of chromosomes are called allosomes. The allosomes are also known as sex chromosomes. As why they are sex chromosomes? Because they are determining whether an individual, whether a fertilized egg will develop into a male or a female. So sex chromosomes हम इन्हें बुलाते हैं. Okay, so you know that in human beings how many chromosomes are there? 46. Out of these 46, the 44 chromosomes means 22 pairs are of autosomes, and there are two sex chromosomes, means there is just one pair of sex chromosomes. Okay, and here you can see that the sex chromosomes here are X and Y. Okay, so the sex chromosomes are X and Y. The remaining chromosomes, the 44, they are all autosomes. They are not involved with determination of sex. तो जो XY हैं, X and Y, both as they are determining their presence or absence is determining the sex of an individual. तो वो होंगे हमारे sex chromosomes और allosomes. अब जो ये allosomes हैं कितने type के हैं? अब हम देखते हैं क्या सब individuals में ये XY की form में, human beings में तो ये X and Y हैं, okay? But in other organisms कैसे मिलते हैं वो हम इसमें डिस्कस करेंगे. सो फर्स्ट ऑफ ऑल वी हैव द फर्स्ट मैकेनिज्म विच इज नोन एज XXXY मैकेनिज्म ऑफ सेक्स डिटरमिनेशन. दिस इज द फर्स्ट वन. ओके, सो दिस XX एंड XY, व्हाट इज देयर? XX इज फॉर फीमेल्स एंड XY इज फॉर मेल्स. ओके, मोस्ट ऑफ यू आर नोइंग दिस. And this type of sex determination is found in human beings and also in Drosophila. Drosophila में भी यही मिलता है. तो ये एक insect यहाँ पर इस वाले mechanism में आ गया, वो है Drosophila. So what is there? यहाँ पर जो भी individual होगा उसमें autosomes के साथ साथ जो allosomes होंगे, they will be either a pair of X chromosomes or an X chromosome and one Y chromosome. Okay, तो XY वाला जो होगा वो होगा male, and an individual having XX will be a female. इसको हम दूसरे तरीके से लिखेंगे, तो हम कैसे लिखेंगे कि एक individual है जिसमें 44 autosomes हैं plus XX है, तो क्या होगा? Female. Okay, 44 plus XY ये male होगा, पर क्योंकि 44 इज कॉमन तो इसको हम मैप्स की तरह क्रॉस कर देंगे, तो हम सिर्फ ये इससे हम रिप्रेजेंट कर देते हैं एक्स एक्स एंड एक्स वाई से मेल एंड फीमेल को. ओके, तो ड्रोसोफिला एंड ह्यूमन बीइंग शो दिस टाइप ऑफ सेक्स डिटरमिनेशन. सो लेट्स सी हाउ सेक्स इज डिटरमाइंड हियर. सो एज यू नो द मेल इज एक्स वाई एंड फीमेल is XX. okay, and male will produce two types of gametes, one
गैमीट विद एक्स क्रोमोसोम, ठीक है, गैमीट का नाम एक्स नहीं है, गैमीट विद एक्स क्रोमोसोम। एज यू नो कि जब गैमीट्स बनते हैं तो हर होमोलोगस पेयर की सेग्रीगेशन होती है, और सेक्स क्रोमोसोम भी एक पेयर है, ये भी एक पेयर है, इसकी भी सेग्रीगेशन होगी गैमीट्स में। तो एक गैमीट में या तो एक्स जा पाएगा या वाई जा पाएगा, तो दो गैमीट्स बने बन रहे हैं यहाँ, एक्चुअली दो नहीं, ये दो टाइप के गैमीट्स हैं, ठीक है। These are two types of gametes. Female will produce only one type of gametes. One type, remember. ये जब भी हम यहाँ gametes बनाते हैं, ये types of gametes हैं, not number of gametes. Okay? तो यहाँ जितने भी males के gametes बनेंगे, वो सभी gametes, सभी sperms, they will be of only two types. Okay? And in females, all eggs will be of one type only. तो जब क्या होगा, ऐसे में हम मेल को क्या बुलाएंगे, मेल इज हेटेरोगैमेटिक इन ह्यूमन मींस एंड इन ड्रोसोफिला मेल इज हेटेरोगैमेटिक बिकॉज दे आर मेल्स आर प्रोड्यूसिंग टू टाइप्स ऑफ गैमीट्स एंड फीमेल्स आर होमोगैमेटिक एज दे आर प्रोड्यूसिंग जस्ट वन टाइप ऑफ गैमीट्स, ठीक है। होमोगैमेटिक है, एक टाइप की गैमीट्स बना रही है फीमेल, मेल हेटेरोगैमेटिक है क्योंकि दो टाइप की गैमेट्स बना रहा है, और दो टाइप की गैमेट्स का क्या नाम है, वन विद एक्स क्रोमोसोम एंड द सेकंड गैमेट विद सेकंड टाइप ऑफ गैमेट्स विद वाई क्रोमोसोम। ओके, तो अब क्या होगा आगे, ये बन गए, अगर ये दोनों फ्यूज हो जाएंगे तो फीमेल विल बी बॉर्न, और अगर ये दोनों फ्यूज हो जाएंगे देन इट विल रिजल्ट इन अ कॉम्बिनेशन so that the zygote will develop into a male. तो ये वाला zygote develop कर जाएगा male में, और ये वाला zygote develop कर जाएगा female में, ठीक है। तो Drosophila human beings ये वाला mechanism follow करते हैं, mechanism number 2 पे जाएंगे, mechanism number 2 is XX and XO, this time it is again XX for females, but males here are XO. This is the second mechanism. इस mechanism में क्या हो रहा है कि XX है female. ठीक? तो females जो हैं, they are diploid. Okay? तो females में जितने भी number of chromosomes हैं, ये बहुत से insects ये follow करते हैं. Most of the insects. Exceptions are there. जो exceptions हैं, वो बताती जाऊंगी. जैसे Drosophila मैंने बोल दिया, XX, XY follow कर रहा है. अब यहाँ जो इंसेक्ट्स आएंगे उसमें आप ग्रास होपर ले सकते हो एंड यू कैन टेक कॉकरोच, ठीक है, कुछ बीटल्स भी इसमें आ जाते हैं, बट इसमें हमें ड्रोसोफिला नहीं लेना है, और कौन कौन से नहीं लेने अभी हम देखेंगे। ओके, देन वी हैव फीमेल्स आर हैविंग एक्सेक्स, लेकिन जो मेल्स होंगे ना, ये फीमेल्स जो है उनमें जितने क्रोमोसोम्स हैं मेल्स में उससे एक क्रोमोसोम कम होगा, यानी कि दिस XO, दिस O स्टैंड्स फॉर जीरो, O मींस जीरो हियर, ये जो O है ये कोई क्रोमोसोम नहीं है, ये क्या है, दिस इज जीरो, इट मींस मेल्स आर हैविंग वन क्रोमोसोम लेस देन दैट ऑफ द फीमेल्स। ओके, सो मेल विल बी 2n माइनस 1। ओके, तो ये हो गया XO, ये मिलेगा आपको, इसलिए हम अगर हम क्रॉस करके देखेंगे, फीमेल इज हु इज हेटेरोगैमेटिक हियर, मेल। ओके, सो फीमेल इज प्रोड्यूसिंग जस्ट वन टाइप ऑफ गैमीट्स एंड मेल इज प्रोड्यूसिंग टू टाइप्स ऑफ गैमीट्स। क्या है इसमें, जो मेल के गैमीट्स होंगे एक में एक्स क्रोमोसोम होगा, दूसरे में कुछ नहीं होगा, कुछ नहीं मतलब एलोसोम कोई भी नहीं होगा, सेक्स क्रोमोसोम कोई भी नहीं होगा, ऑटोसोम्स तो होंगे उसमें लेकिन एलोसोम नहीं होगा। सो अगर ये दोनों फ्यूज करते हैं गैमीट्स तो फीमेल इज बॉर्न, और अगर ये दोनों करते हैं तो मेल बॉर्न होगा। ओके, क्लियर। तो इन इंसेक्ट्स में ये वाला टाइप का मैकेनिज्म है, मैकेनिज्म नंबर 3। मैकेनिज्म नंबर 3 इज ZW एंड ZZ। Here, what happens? This takes place. It occurs in birds, birds and reptiles. कुछ exceptions छोड़ देंगे, कौन सी exceptions छोड़ देंगे birds की और एक
छोड़ देते हैं, कौन सा एक्सेप्ट, क्योंकि जो हमारे पास है टर्की बर्ड, टर्की बर्ड्स में ये इसका मैकेनिज्म अलग है। अगर आपने रिप्रोडक्शन का चैप्टर पढ़ लिया है, फर्स्ट चैप्टर रिप्रोडक्शन इन ऑर्गेनिजम्स, तो आपने उसके पार्थिनोजेनेसिस के बारे में पढ़ा होगा। पार्थिनोजेनेसिस में क्या होता है कि सेक्स डिटरमिनेशन कैसे होता है, वो हम वैसे हम नेक्स्ट टॉपिक में पढ़ने वाले हैं, हम वहां पढ़ेंगे। सो एक्सेप्ट टर्की एंड एक्सेप्ट द व्हिपटेल लिजर्ड, अभी हम ये इस टॉपिक को लेंगे, देन वी विल बी डिस्कसिंग दिस, ठीक है। और इसमें क्या है, इसमें स्पेशलिटी क्या है, बर्ड्स और रेप्टाइल्स के लिए मैकेनिज्म ये है, कॉमन मैकेनिज्म है, हियर द फीमेल इज जेड डब्ल्यू एंड मेल इज जेड जेड। इसका क्या मतलब है, इसमें और इसमें आपको कोई फर्क दिख रहा है, तुम देख पा रहे हो यहाँ एक्स एक्स फीमेल थी, एक्स ओ मेल, ओके, हु वॉज हेट्रोगेमेटिक, मेल, बट इन दिस केस फीमेल्स आर हेट्रोगेमेटिक, ओके, सो हेट्रोगेमेटिक फीमेल, हेट्रोगेमेटिक आर फीमेल्स, ये इंपॉर्टेंट है इसमें, ठीक है। सो फीमेल्स आर जेड डब्ल्यू, फीमेल्स विल बी हेट्रोगेमेटिक का मतलब है वो दो टाइप की गेमिट्स बनाएंगे, फीमेल्स विल बी प्रोड्यूसिंग टू टाइप्स ऑफ गेमिट्स, वन विद जेड क्रोमोसोम एंड वन विद डब्ल्यू। So, who is going to determine the sex of the child? As in human beings, it is male, it is father who determines the sex of the baby. Okay? And here, who is going to determine the sex of the child? Female. Okay? Female decide karegi ki child ka kya hoga, kaise? Kyunki male sirf ek hi type ke gametes bana raha hai. To male kaisa ho gaya? Homogametic. Okay? This is a very important question. कि हेटरोगेमेटिक फीमेल्स किस केस में मिलते हैं, कौन सा टाइप के सेक्स डिटरमिनेशन में मिलते हैं, तो वो बर्ड्स और रेप्टाइल्स में मिलेंगे। तो इसमें जो कॉमन बर्ड्स रेप्टाइल्स सब कवर हो जाएंगे टर्की को छोड़ के। देन वी हैव मेल, मेल भी प्रोड्यूस ओनली वन टाइप ऑफ गैमेट्स, फ्यूज किए मेल, और अगर ये दो फ्यूज हुए तो फीमेल, ओके। सो हु इज डिटरमाइनिंग द सेक्स ऑफ बेबी, दैट इज इंपॉर्टेंट। जो हेटरोगेमेटिक होगा वही बेबी का सेक्स डिटरमाइन करेगा, और हेटरोगेमेटिक में बच्चे लिख देते हैं सीधा हैविंग एक्स क्रोमोसोम या हैविंग वाई क्रोमोसोम, नहीं लिखना, गैमेट्स हैविंग लिखना है, गैमेट विद एक्स क्रोमोसोम, गैमेट विद वाई क्रोमोसोम, ठीक है। उसके बाद आता है फोर्थ मैकेनिज्म, फोर्थ मैकेनिज्म हमारा है जेड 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 ओ, और इस केस में क्या होगा, the mechanism is ZZZO or again it is female who is heterogametic, this is our fourth mechanism, again females are heterogametic, तो इसका मतलब ZO होंगी females, ZZ होंगे males, ये मिलता है butterflies में, moths में, butterfly and moth, moths, ratio this type of sex determination, ZZZO, again the females are heterogametic, ठीक है, जो भी heterogametic होगा वही decide करेगा sex of the baby, so ZO ये हो गया हमारा male, female, ZZ male, two types of gametes produced by female and only one type of gamete produced by male, इसमें भी एक chromosome कम है female में, okay? तो ये आ गया, अगर ये दो क्रोमोसोम्स आएंगे इट विल बी अ मेल, और अगर ये दोनों आ गए तो द एग विल डेवलप, फर्टिलाइज्ड एग और जायगोट विल डेवलप इनटू अ फीमेल, ओके। तो अब जो एक्सेप्शंस की बात है वो करने के लिए हमें नेक्स्ट मैकेनिज्म पढ़ना होगा, ठीक है। सो द सेकंड टाइप ऑफ मैकेनिज्म इज हैप्लॉइड डिप्लॉइड टाइप ऑफ सेक्स डिटरमिनेशन, हैप्लॉइड डिप्लॉइड टाइप, haploid diploid or haploid diploid type of sex determination, this is the second type, एक हमने type पढ़ लिया वो type था chromosome, ये है हमारा haploid diploid sex determination, यानी कि sex जो है वो determine होगा किस basis पे, कि जो cell है वो haploid है या diploid है,
So six determination. Here what happens, ये जो टाइप का सेक्स डेफिनेशन है ये हो रहा है वास्प में, ठीक है, टर्की हमारा जो है हनी बी, टर्की भी आ जाएगा इसमें, बर्ड है टर्की, ठीक है, विप्टेल लिजर्ड जो मैंने आपको छुड़वा दिया था वो भी आ गया इसमें, ठीक है, एंड एंड्स ऑल्सो. तो मेनली ये जो इंसेक्ट्स आ रहे हैं, तीन इंसेक्ट्स आ रहे हैं यहाँ पर, वास्प, हनीबी एंड एंट्स, ठीक है. इन सब में क्या होता है कि अगर दो इसमें डिफरेंट आएगा, इसलिए इनको मैंने बात बीच में रब कर दिया था, इसमें थोड़ा डिफरेंट आएगा, इसमें इन तीनों में अलग चीज आएगी, ठीक है. तो व्हाट इज हैपनिंग कि अगर इसमें डिसाइड करते हैं कि जिस सेल से बेबी डेवलप हो रहा है, नया इंडिविजुअल डेवलप हो रहा है, वो सेल हैप्लोइड है या डिप्लोइड है, उसके बेसिस पे डिटरमाइन. सबसे पहले हनीबी की बात करते हैं, ठीक है. हनीबी जो है, हनीबी की एक कॉलोनी होती है, उसके अंदर होते हैं तीन टाइप के इंडिविजुअल्स, ठीक है. एक होती है क्वीन बी, ओके, देन देयर आर वर्कर बीज, एंड तीसरे होते हैं ड्रोन्स, ठीक है. क्वीन बी एंड वर्कर्स आर फीमेल्स, ये दोनों है फीमेल्स, और ड्रोन्स हैं मेल्स, ओके. एंड द फीमेल्स, जो फीमेल्स हैं वो है डिप्लॉइड, ठीक है. फीमेल्स आर 2n, यानी कि डिप्लॉइड हैं, और मेल्स और ड्रोन्स आर हैप्लोइड्स, ठीक है. तो क्या होता है इसमें, यू मस्ट हैव हर्ड द टर्म पार्थेनोजेनेसिस. ये जो मेल्स हैं ये डेवलप होते हैं पार्थिनोजेनेटिकली. पार्थिनोजेनेसिस आप लोग जानते हैं क्या होता है पार्थिनोजेनेसिस, जब एक जो एग है, एग वो डेवलप हो रहा है इनटू अ न्यू इंडिविजुअल, लेकिन फर्टिलाइजेशन के बिना. It develops when egg develops into a new individual without fertilization. There is no fertilization occurring. Bina fertilization ke egg jo hai naya individual bana raha hai. To kya hoga? Isko hum bolte hain. We call it parthenogenesis. So after parthenogenesis jo naya individual banega, kyunki egg jo hai hamara wo haploid hai. Egg is haploid. Okay? And haploid egg will develop. माइटोसिस होता जाएगा, माइटोसिस से ये डेवलप हो रहा है एक एग, डायरेक्टली फर्टिलाइजेशन नहीं हो रही, उसकी बजाय माइटोसिस हो रहा है, ये डेवलप हो रहा है. दिस इज नॉट अबाउट विप्टेल एंड नो, बट इट इज डेवलपिंग. दो पार्थिनोजेनेसिस इज अपनिंग इन विप्टेल लिजर्ड एंड टर्की आल्सो, ठीक है, इनके लिए भी ये ट्रू है. तो माइटोसिस हो गए, जो नया इंडिविजुअल बनेगा वो भी हैप्लोइड होगा, ठीक है. तो इसीलिए यहाँ पर जो ड्रोन्स है ये हैप्लोइड है, as they are developed, as they develop parthenogenetically, means from an haploid egg without fertilization. तो इस केस में, हनीबी के केस में क्या हो रहा है, let's see what is happening with honeybees. Honeybee specifically what is happening, honeybee में क्रोमोसोम नंबर है 32, ठीक है, किसमें, फीमेल्स में. As females are diploid and males are having haploid cells and they are having half the number of chromosomes as that of females. Okay, तो क्या हो रहा है, females अपने gametes कैसे बनाएंगे, meiosis. Diploid individual अपने gametes बनाते हैं meiosis से. Gametes कैसे होते हैं, हमेशा haploid, gametes में हमेशा chromosome number half हो जाता है. तो यहाँ पर फीमेल इज प्रोड्यूसिंग गैमीट्स बाय मियोसिस, ठीक है. चार बनेंगे एक सेल से, लेकिन मैं दो दिखा रही हूँ आपको जस्ट फॉर एक्सप्लेनेशन, ठीक है. मेल्स विल प्रोड्यूस एज हैप्लोइड सेल्स कैनॉट अंडरगो मियोसिस. हैप्लोइड सेल्स में मियोसिस हो ही नहीं सकता, तो हैप्लोइड सेल्स अपने, मेल्स अपने गैमीट्स बनाएंगे माइटोसिस से. क्या आएगा, क्रोमोसोम नंबर 16.
ये हो गए स्पर्म्स और ये हो गए एग, ठीक है। व्हाट हैपेंस अगर यहाँ पर फर्टिलाइजेशन होती है, जाइगोट बन जाता है, तो ये दिस जाइगोट विल डेवलप इनटू अ फीमेल, ओके। और अगर फर्टिलाइजेशन नहीं होती तो क्या होगा, ये सीधा डेवलप हो जाएगा इसमें इनटू अ मेल, तो 16 क्रोमोसोम्स वाला ही होगा और ये मेल बनेगा। तो सेक्स डिटरमाइन कैसे हो रहा है, ऑन द बेसिस ऑफ नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स, ऑन द बेसिस ऑफ नंबर ऑफ सेट्स ऑफ क्रोमोसोम्स, क्रोमोसोम्स के कितने सेट्स हैं उसके ऊपर, उस बेसिस पे ये डिटरमाइन हो रहा है। तो सेम थिंग अकर्स विद वास्प्स, एंट्स एंड हनीबी एंड इन टर्की एंड लिप्टेल लिजर्ड, सेम थिंग अकर्स, same parthenogenesis occurs, but what happens, the haploid cells in both of these, haploid cell results in formation of a female. In insects में क्या हो रहा है, male बन रहा है parthenogenetically, turkey और whiptail lizard में females बन रहे हैं parthenogenetically, ठीक है। तो एक question ऐसे रहता था कि why for many generations females are being born, okay, generation after generation females are being born in turkey or in whiptail lizard, okay, so what is the reason behind it, isme yahi tha ki parthenogenesis tha, parthenogenesis se jo haploid cell tha wo develop ho raha tha into females, theek, no, it should be n, jo females hai they are haploids, theek hai, females are haploid in case of turkey aur is case mein males are haploid, theek hai। तो सेक्स डिटरमाइन कौन कर रहा है कि कितने क्रोमोसोम्स के सेक्स हैं, वो डिसाइड कर रहा है, ठीक है। तो दिस इज ऑल अबाउट सेक्स डिटरमिनेशन, ये एक टॉपिक बच गया था, बाकी सारे टॉपिक्स कवर हो चुके हैं फिफ्थ चैप्टर के, तो दिस वाज द लास्ट टॉपिक रिमेनिंग, सो आई थॉट ऑफ कवरिंग इट टू। थैंक यू फॉर वॉचिंग, प्लीज डू लाइक द वीडियो, आप लाइक नहीं करते हैं, अगर आप लाइक करेंगे देन दैट विल बी वेरी एनकरेजिंग फॉर मी, ओके, सो डू लाइक द वीडियो एंड चैनल को सब्सक्राइब करें, ठीक है।